ये 2012 मॉडल यामा R1 है। ठीक है 1000 सीसीज की डिस्प्लेसमेंट है जी। इसकी व्हील हॉर्स पावर तकरीबन होती है 160-170 के राउंड। वो जी। क्रैंक हॉर्स पावर जो फैक्ट्री क्लेम करती है वो अराउंड 190 है। ठीक है इसमें 7 मोड ट्रैक्शन आता है। ठीक है ठीक है 7 मोड्स होते हैं इसके अंदर, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ। ये इसकी ट्रैक्शन सेटिंग है। इसके अंदर 7 मोड्स हैं। ठीक है आपने अपने हिसाब से एडजस्ट करना हो तो ये आपका बाइक अगर पीछे स्लिप कर रहा हो तो ये पावर कट कर देता है। ठीक है ठीक है इसके अलावा इसमें 3 मोड्स होते हैं। पावर मोड ये ए पे फुल पावर देता है अपनी। ठीक है बी मोड बेसिकली रेन मोड होता है। ठीक है इसमें होता है कि अगर आपने कम पावर पे चलाना, आपका थ्रॉटल ज़्यादा सेंसिटिव ना हो, ये उसके लिए होता है। ठीक है और स्टैंडर्ड मोड होता है जब बाइक स्टार्ट होता है तो ये अपनी तकरीबन 75% पावर देता है इस मोड पे। ठीक है और इसके अंदर आपके ट्रिप मीटर वगैरह भी होता है इसके ठीक अंदर। है। बाकी इसके अंदर आफ्टर मार्केट मैंने लगवाया हुआ है टाइटेनियम का फुल सिस्टम है, हेडर से लेके बैक तक। ठीक है ठीक है 2 ब्रदर्स की इसमें एग्जॉस्ट है। ठीक है चेन स्प्रॉकेट मैंने इसमें गोल्ड की वो प्लेटेड वाली डलवाई हुई है। ठीक है 200 का इसका पिछला टायर आता है। बाय फैक्ट्री वैसे 190 आता है, मुझे ज़रा चौड़ा टायर ज़्यादा पसंद है तो मैंने 200 का इसमें मैक्सिस का टायर डाला हुआ है। ठीक है और अगली साइड पे हैं तो इसकी ये 2012 से जो पिछले मॉडल्स हैं उसके अंदर ये DRL नहीं आती। ठीक है ठीक है ये हर टाइम चल रही होती है इसकी। इसके साथ प्रोजेक्टर लैंप पुराने मॉडल में भी आते हैं, इससे जो पीछे 2009 से ऑनवर्ड जो हैं। ठीक है ठीक है और इसमें फ़र्क ये है कि उसकी नोज़ ज़रा छोटी होती है, इसकी जो नोज़ ज़रा थोड़ी बार गई होती है। ठीक है और उसमें ट्रैक्शन नहीं होता। सही है उसके अलावा फ्रेम स्लाइडर्स लगे हैं इसके अंदर कि अगर बाइक क्रैश होता है ठीक है तो ये बचा लेता बाइक को काफ़ी हद तक। ठीक है सही है। बाकी ये इसकी मेन स्पेसिफिकेशन है। इन्वर्टेड मोनो टेलीस्कोपिक शॉक इसका आगे है। ठीक है पीछे मोनो शॉक है। ठीक है सिंगल डिस्क और डबल डिस्क 300 मिलीमीटर से ऊपर होती है। 6 स्पॉट ब्रेक कैलिपर्स आते हैं। ठीक है ये 0 to 100 अप्रोक्सीमेटली कितने सेकंड? मेरे ख्याल से अगर सड़क आपकी ट्रैक्शन है ये और टायर गर्म हो तो ये 3 सेकंड में चला जाता है, 3 डिपेंडिंग ऑन कंडीशन। हाँ ठीक है तो अब इसकी साउंड टेस्ट चेक करवाना है। साउंड टेस्ट। इसकी साउंड बाकी बाइक से डिफरेंट इसलिए होती है क्योंकि इसमें क्रॉस प्लेन क्रैंक का इंजन आता है। इसका फायरिंग ऑर्डर डिफरेंट होता है इसलिए इसकी साउंड बाकी बाइक से डिफरेंट होती है। ठीक है यामा R1 की। ठीक